أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے, احسان ہے, انعام ہے کہ ہم سورہ یونس کی تین آیات کو مکمل کر چکے ہیں اور چوتھی آیت انشاءاللہ آج پڑھیں گے. چوتھی آیت الیہ مرجعکم جمیعا, اسی کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے. وعد اللہ حقا, یہ اللہ کا برحق وعدہ ہے. انہ یبدأ الخلق, اللہ تبارک و تعالی ہی تخلیق کی ابتدا کرتا ہے. ثم یعیدہ, پھر وہی دوبارہ پیدا فرمائے گا. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط, تاکہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے انصاف کے ساتھ, عدل کے ساتھ انہیں بدلہ عطا فرمائے. والذین کفروا لہم شراب من حمیم, اور جن لوگوں نے انکار کر دیا, کفر کیا, ان کے لیے کھولتا ہوا پانی ہے, کھولتا ہوا مشروب ہے. وعذاب علیم بما کانوا یکفرون, اور ان کے کفر کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی آیات میں اپنے دو حکموں کا ذکر کیا اور تیسرے حکم کا اس آیت میں ذکر کیا. اللہ تعالیٰ کے احکام تین طرح ہیں. ایک کو کہتے ہیں حکم تکوینی یا حکم قدری. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کائنات میں جو حکم دیتا ہے, جو فیصلے فرماتا ہے, جن کو ہونا ہی ہونا ہے, جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون, کہ اللہ کا معاملہ یہ ہے کہ جب وہ کچھ کرنا چاہتا ہے تو کہتا ہے ہو جا, کن, اور پھر وہ چیز ہو جاتی ہے. تو اس کو کہتے ہیں امر تکوینی, حکم تکوینی, حکم قدری, کہ اللہ کی تقدیر کے فیصلے یہ جو نافذ ہونے والے ہیں. تو اللہ نے ان کا پہلے ذکر کیا اس حکم کا, یدبر الامر کہہ کے, کہ اس پوری کائنات کا نظام اللہ ہی چلاتا ہے, یہ اس کے فیصلے ہیں, اس کا حکم ہے. دوسرا حکم جسے حکم تشریعی کہتے ہیں یا حکم دینی کہتے ہیں, حکم دینی یا حکم تشریعی یا حکم شرعی, اللہ کے شرعی فیصلے. اللہ نے جو اپنے رسولوں کے ذریعے شریعت اور دین دے کر کے بھیجا ہے اس کے فیصلے, اس کے بارے میں بندوں کو اختیار دیا ہے امتحان کی خاطر, کہ ان فیصلوں پر, ان حکموں پر جو عمل کرے گا اس کا بدلہ پائے گا, اور جو عمل نہیں کرے گا, کفر کرے گا, اس کی سزا پائے گا. تو اس کو کہتے ہیں حکم تشریعی. تو حکم تکوینی کا اللہ نے ذکر کیا یدبر الامر میں, کہ اللہ ہی اس کائنات کو چلا رہا ہے. اور حکم تشریعی کا ذکر کیا جس کا خلاصہ یہ ہے, توحید ہے جس کا خلاصہ. تو اللہ نے فرمایا ذالکم اللہ ربکم فاعبدوہ, وہی اللہ
जो तुम्हारा परवरदिगार है, जो तुम्हारा पालनहार है, वही माबूद बरहक है, उसी की इबादत करो। तो यहाँ अल्लाह ने अपने हुक्म तशरीई का जिक्र किया। अब इस आयत में अल्लाह तबारक ताला ने अपने हुक्म जजाई का जिक्र किया, फैसले का, बदले के हुक्म का। तो जब क़यामत का दिन होगा तो उस दिन इन सारी चीज़ों के बदले दिए जाएंगे, अहले ईमान को उनके ईमान का बदला, नेक आमाल करने वालों को ईमान और अमले सालिह का बदला, और कुफ्र शिर्क करने वालों को उनकी बदामालियों की सज़ा। तो इसको कहते हैं हुक्म जजाई, हुक्म जजाई। तो इस हुक्म को अल्लाह ने इस आयत में जिक्र फरमाया, अल्लाह ने फरमाया इलैहि मर्जिउकुम जमीआ, तुम सबको उसी की तरफ लौट के जाना है, उसी की तरफ लौट के जाना है। कुरान पाक में इस लौटने का दो तरह, दो अंदाज में जिक्र आता है। बाज में इस तरह जिक्र आता है कि लोग उसी की तरफ लौट के जाएंगे, और बाज जगह इस तरह जिक्र आता है कि उनको लौटाया जाएगा। इसलिए कि दो तरह के अफराद इस दुनिया में पाए जाते हैं, बाज वो लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं और इस लौटने वाले दिन आखिरत पर ईमान रखते हैं। तो ये उस दिन वापस होने और अल्लाह की तरफ लौटने पर रजामंद हैं, खुशी खुशी लौटते हैं, अल्लाह की मुलाकात इनको पसंद है। तो अल्लाह ने फरमाया ये वापस होंगे खुशी से, और बहुत सारे लोग हैं जो अपनी बदामालियों, बदकिरदारियों की तरफ की वजह से लौटना नहीं चाहते हैं, तो उनको लौटाया जाएगा। वो वहाँ जाना तो नहीं चाहते, लेकिन जाना सबको है, कोई खुशी से जाए कोई ना खुशी से जाए। मौत सबको आनी है, और मौत ये खातिमा नहीं है, ये आगाज है, आखिरत की पहली मंजिल है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया इलैहि मर्जिउकुम जमीआ, अल्लाह ही की तरफ तुम सबको लौट के जाना है। ये फरमाया उसके बाद वअदल्लाहि हक्का, ये अल्लाह का बरहक वादा है। जितनी आसमानी किताबें आईं अपने रसूलों के साथ, अल्लाह ताला ने जितनी किताबें दी और अपने रसूलों को जो पैगाम दिया, सब में आखिरत का पैगाम था, सबको बताया गया था, सबके साथ ये वादा किया गया था कि ये पैगंबर बशीर और नज़ीर होते हैं, खुशखबरी सुनाते हैं अहल ईमान को, और डराते हैं, आगाह करते हैं, खबरदार करते हैं अहल कुफ्र को। तो आखिरत और अल्लाह के हुक्म जजाई सब बता के गए हैं। तो अल्लाह ने उसका जिक्र किया, ये अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा बरहक है। अल्लाह ताला कभी अपने वादे में वादा खिलाफी नहीं करता, ला युखलिफुल्लाहुल मीआद, अल्लाह के यहाँ वादा खिलाफी नहीं है, अल्लाह का वादा बरहक है, पुख्ता है। अल्लाह ने ये गोया दलील दी, दलील मनकूल, जो किताबें आई हैं, जो रसूल आए हैं, सब इस वादे का जिक्र करके गए हैं, और ये अल्लाह का वादा है जो बरहक है। फिर अल्लाह ताला ने अकली दलील दी, फरमाया इन्नहु यब्दउल खल्क सुम्मा युईदुहु, वही अल्लाह है जो तखलीक की इब्तिदा करता है और जो दोबारा पैदा फरमाएगा। बहुत सारे लोगों को इश्काल था कि जब मर जाएंगे, जब मिट्टी में मिल जाएंगे, जब सड़गल जाएंगे, जब हड्डियां बोसीदा हो जाएंगी, तो दोबारा कैसे जिंदा होंगे। तो अल्लाह तबारक ने फरमाया कि पहले किसने पैदा किया तुमको, जो पहली बार पैदा किया है जब तुम कुछ नहीं थे, लम यकुन शैयम मज़कूरा, इंसान कुछ भी नहीं था, उसका कहीं जिक्र कहीं अता पता नहीं था, अल्लाह ने उसको पैदा किया। तो जो पहली बार पैदा कर चुका है और तुम मानते हो कि अल्लाह पैदा करने वाला है, तो दोबारा उसके लिए पैदा करना तो बहुत आसान बात है। और फिर अल्लाह तबारक व तआला इससे पहले जमीन व आसमान की तखलीक का जिक्र कर चुका है, और जमीन व आसमान की तखलीक जो कि इतनी अजीम शान मखलूक है, उनका पैदा करना इस इंसान के पैदा करने से ज्यादा बड़ी बात है। लखल्कुस समावात वल अर्ध अकबर मिन खल्किन नास, लोगों को पैदा करने से ज्यादा बड़ी बात है आसमान और जमीन का पैदा करना। तो जिसने इस आसमान और जमीन को पैदा किया है, वो इंसानों को भी दोबारा पैदा करेगा, और वो पैदा करने पर पूरी तरह कादिर है, और उसने उनकी इसकी निशानियां इस दुनिया में भी बहुत ज्यादा फैला रखी हैं आफाक अनफुस में। और अल्लाह ने यह बताया, ये इशारा कर दिया कि पहली बार भी उसी ने पैदा किया है, और जो एक बार कोई काम कर ले, दोबारा उसके लिए करना
कोई मुश्किल नहीं होता। तो जिसने तुमको पहली बार पैदा किया है वही तुम्हें दोबारा पैदा करेगा। यब्दाउल खल्क, उसी ने तख्लीक की इब्तिदा की है। सुम्मा युईदुहू, और वही इसका इआदा करेगा, वही दोबारा पैदा करेगा। और इसी दुनिया में अल्लाह ने इसकी निशानियां रखी, बेशुमार निशानियां रखी। घास उगती है, जमीन हरी भरी हो जाती है, सब्जा लहलहाने लगता है और उसके बाद सूख जाता है, सब्जा मुर्दा हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। फिर अल्लाह तबारक व तआला बारिश बरसाता है, फिर वही ज़मीन जो मुर्दा हो चुकी थी दोबारा हरी भरी हो जाती है, लहलहा उठती है। तो उसी ने तख्लीक की इब्तिदा की थी और उसी ने दोहराया, दोबारा उसे ज़िंदा फरमाया। तो ऐसे ही अल्लाह तबारक व तआला इंसानों को भी, जिसने पहली बार पैदा किया है, दोबारा भी वही पैदा करेगा। सब लौट के जाएंगे, अपनी कब्रों से जिंदा होके उठेंगे, मैदाने महशर में पहुंचेंगे। और ये किस लिए होगा? अल्लाह ताला ने बताया, लियज़ियल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात बिलक़िस्त, ताकि अल्लाह तबारक व ताला ईमान वालों को, जो ईमान लाए, जिन चीज़ों पर ईमान लाना है, अपने दिलों से पूरी तरह यकीन किया, किसी तरह का शको शुभा नहीं रखा अल्लाह पर, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के रसूलों पर, आखिरत के दिन पर, अच्छी बुरी तकदीर पर, जिन जिन चीज़ों पर अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें ईमान लाने का हुक्म दिया, दिल से पूरी पूरे यकीन के साथ, किसी तरह का शको शुबा रखे बगैर जो ईमान लाए, वो आमिलुस्सालिहात, और ईमान के तकाज़ों के मुताबिक उन्होंने नेक आमाल किए, रसूल के बताने के मुताबिक उन्होंने नेक आमाल किए, इखलास के साथ कि वहाँ पहुँचना है, वहाँ जजा मिलनी है, वाजिब पे भी अमल किया, मुस्तहब पे भी अमल किया, हराम को छोड़ा, मकरूहात को छोड़ा, तो उन्होंने ईमान और आमाले सालेह जिन्होंने किया, लियज़ियल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सालिहात बिलक़िस्त, ताकि अल्लाह ताला पूरे इंसाफ के साथ, पूरे अदल के साथ उन्हें जज़ा अता फरमाए। कितने लोग हैं जो इस दुनिया में ईमान लाते हैं, अमले सालेह करते हैं, लेकिन इस दुनिया में उनको उसका बदला नहीं मिलता, और ना इस दुनिया में वो इतनी ज़िंदगी है कि सबका बदला दिया जा सके। और कितने लोग हैं जो कुफ्र करते हैं, बदामालियाँ करते हैं, उनको इसकी सज़ाएँ नहीं मिलती। तो ये भी एक दलील है कि आखिरत होगी जहाँ नेकों को उनकी नेकी का और बुरों को उनकी बुरी का, बुराई का बदला मिलेगा, बदला दिया जाएगा। तो एक तरह की दलील भी है और आखिरत की ज़रूरत की दलील है और आखिरत का मकसद भी बताया जा रहा है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ताकि अल्लाह ताला ईमान वालों को और नेक अमल करने वालों को पूरे अदल के साथ, पूरे इंसाफ के साथ बदला दे। अदल ये फजल के अंदर दाखिल है। इंसाफ के साथ बदला दे, जितना किया है उतना तो मिलेगा, ये इंसाफ हो गया, और उसके ऊपर जो मिलेगा वो अल्लाह का फजल हो गया, तो वो इंसाफ के खिलाफ नहीं है। तो इसलिए अगर कोई कहे कि अल्लाह ने कहा कि पूरे अदल के साथ बदला देगा, तो अल्लाह ताला एक का 10 अता करेगा, एक का 70 अता करेगा, तो एक का 70 जो अल्लाह ताला अता करेगा ये उसका फजल व करम होगा। इसमें जो है ये इंसाफ की खिलाफ वर्जी नहीं है, ये बल्कि इंसाफ से बढ़कर है, अदल से ऊपर है फजल। और जुल्म किसी के साथ नहीं होगा, न कुफ्फार के साथ जुल्म होगा, न अहले ईमान के साथ जुल्म होगा, जुल्म किसी के साथ नहीं होगा। जो जितना करेगा उसको उतना अदल के साथ मिलेगा, अलबत्ता अहले ईमान के साथ अल्लाह का फजल होगा। वल्लज़ीना कफरू, और जिन्होंने इनकार कर दिया, रसूलों पर ईमान नहीं लाए, किताबों पर ईमान नहीं लाए, अल्लाह की आयतों को और निशानियों को झुटला दिया, लहुम शराबुम मिन हमीम, उनके लिए खौलता हुआ पानी है। इंसान ठंडक तलाश करता है, गर्मियों में राहत तलाश करता है, नहीं, उनकी सजा ये होगी कि उनको किसी तरह की ठंडक ना ऊपर से ना अंदर से, कहीं ठंडक नहीं मिलेगी, कहीं राहत नहीं मिलेगी, खौलता हुआ पानी उनको दिया जाएगा जिससे अतड़ियाँ कट जाएंगी, और जो है जो सज़ा, भरपूर उनकी सज़ा होगी। वअज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकफुरून, और उनके कुफ्र की वजह से उन्हें नहायत दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा। ये अल्लाह तबारक व तआला खबरदार कर रहा है, आगाह कर रहा है कि अभी वक्त है, तौबा कर लो, अल्लाह ताला की तरफ लौट आओ, ईमान के रास्ते पे आ जाओ, अमले सालेह के रास्ते पे आ जाओ, वरना तुम्हारे लिए ये सख्त अजाब और ये सख्त सजा तुम्हारे लिए है। तो ये आगाह और खबरदार करने के लिए है ताकि वो लौट आए
और तौबा कर लें। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत के और अपनी इल्म व हिकमत के और मज़ाहिर बयान फरमाए और अपनी रुबूबियत के और मज़ाहिर और कुदरत के और दलाइल दिखाए। अल्लाह ने फरमाया हुवल्लज़ी जअला लकुमुश हुवल्लज़ी जअला शम्स ज़िआअ वल्कमर नूरा وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ مَا خَلَقَ اللَّهُ ذَلِكَ إِلَّا بِالْحَقِّ يُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ। वही वो ज़ात है जिसने सूरज को ज़िया बनाया और चाँद को नूर बनाया। ज़िया चमकता हुआ, ताबा रोशन, नूर दमकता हुआ, चमकता हुआ। ज़िया का लफ्ज़ कुरान पाक में आम तौर पे अल्लाह तबारक व तआला ने सूरज के लिए इस्तेमाल किया और नूर का चांद के लिए। और ज़िया और सूरज की रोशनी और चांद की रोशनी में फ़र्क है। सूरज की रोशनी में तपिश होती है, गर्मी होती है, हरारत होती है, तेज़ी होती है और ज़्यादा कवी होती है रोशनी। इसके मुकाबले में चाँद की रोशनी में ठंडक होती है और वो कुव्वत नहीं होती है। और ये भी चीज़ अहले इल्म ने ज़िक्र किया है कि चाँद ये असलन अक्स होता है सूरज की रोशनी का, तो गोया ज़िया में कुव्वत ज़्यादा है और गर्मी और तपिश भी है। इसीलिए हदीस में है अस्सब्र ज़िया, कि सब्र ये सूरज की रोशनी जैसा है कि जिसमें रोशनी तो है लेकिन साथ में गर्मी और तपिश भी है, यानी तकलीफ भी है। तो सब्र तकलीफ के साथ हो पाता है। तो यहां भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वही वो ज़ात है जिसने सूरज को बनाया रोशन और चांद को बनाया नूरानी। वक़द्दरहु मनाज़िल, और अल्लाह ताला ने उसकी मंजिलें मुकर्रर फरमा दी, लित्तअलमू अददस सिनीना वल हिसाब, ताकि तुम इसके ज़रिए से सालों की, बरसों की तादाद और गिनती का हिसाब लगा सको। चाँद की मंजिलें, कभी चाँद एकदम पतला, जो पहली तारीख का चाँद निकलता है खूब पतला सा निकलता है, उसके बाद वो बढ़ता है, फैलता है, यहाँ तक कि 14वीं को वो बद्र कामिल हो जाता है, फुल हो जाता है, मुकम्मल हो जाता है, और उसके बाद फिर घटते घटते घटते, जैसा कि कुरान पाक में फरमाया हत्ता आदा कल अर्जुन कदीम, कि जैसे खजूर की पुरानी टहनी हो उस टहनी की तरह से हो जाता है। तो ये मनाजिल हैं, ये उसके जो है मराहिल हैं जो अल्लाह ताला ने बनाए हैं ताकि इसके ज़रिए से तारीखें मालूम की जा सकें, इसके ज़रिए से साल बन सके और इसके ज़रिए से अवकात का इल्म हो सके, शरई तौर पर इबादत का, हज कब आने वाला है, रमज़ान कब आने वाला है, और इसी तरह से इद्दतों की मुद्दत है और दूसरे हिसाबात हैं। तो बहुत सारे हिसाबात इसके ज़रिए से मालूम होते हैं। तो ये सब किसने पैदा किया है? वो अल्लाह जिसने इस चाँद को पैदा किया, जिसने इस सूरज को पैदा किया, और इन सब को अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के लिए लगा दिया। मा खलकल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिलहक, अल्लाह तबारक व तआला ने इन तमाम चीज़ों की तखलीक यूं ही नहीं फरमाई है, हक के साथ फरमाई है, फ़ायदे के साथ फरमाई है, मकसद के साथ इनकी तखलीक फरमाई है, इनका एक मकसद है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनके ज़रिए से अपनी कुदरत जाहिर की है और अपने बंदों को बताया है कि ये सब तुम्हारी खिदमत में लगे हुए हैं ताकि तुम मेरी ही इबादत करो, और अगर ऐसा करोगे तो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा इनाम है, और अगर कुफ्र करोगे तो तुम्हारे लिए बहुत बड़ी सज़ा है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मा खलकल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिलहक, अल्लाह ताला ने ये सूरज और चाँद और इनके निज़ाम की जो तख्लीक फरमाई है यूं ही नहीं बल्कि हक के साथ फरमाई है, खेल कूद के तौर पे इन्हें नहीं बनाया है। युफस्सिलुल आयाति लिकौमी यालमून, अल्लाह तबारक व तआला आयात को, निशानियों को खोल खोल कर बयान करता है उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं और जो जानते हैं। तो जो शख्स इन सब चीज़ों पर गौर करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला की
قدرت کے، اس کی قیومیت کے، اس کی ربوبیت کے، اور اسی طرح سے اس کے علم کے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حسن تخلیق کے، اور بے شمار چیزوں کا اسے علم ہو جائے گا، اور اللہ پر اس کا ایمان زیادہ ہوگا، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اللہ کے بھیجے ہوئے نبیوں اور رسولوں کے حکم کے مطابق کرے گا۔ تو بہرحال آج ہم یہ دو آیتوں پر اکتفا کرتے ہیں۔ پہلی آیت جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کا ذکر فرمایا، اپنے حکم جزائی کا، اور اس کے دلائل بیان کیے، اور دوسری آیت جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کے بعض مظاہر بیان فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سے فائدہ اٹھانے والا اور قرآن پاک کے ذریعے اس مقصد تک پہنچنے والا بنائے جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو نازل فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ہماری دنیا اور آخرت کو سنوار دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا وسلم۔